हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मेरा नाम शफाकत अली है और आज मैं आपको एक ऐसी एंजॉयफुल, यूज़फुल और आसान सी ट्रिक बताने जा रहा हूँ। आई होप कि आप इस ट्रिक को एंजॉय करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको, आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन के लिए अपने नाम की रिंगटोन तैयार कर सकते हैं, वो भी जस्ट 1 मिनट के अंदर। तो आइए चलते हैं टॉपिक की तरफ। करना ये है आपने कि आपने अपने एंड्रॉयड फ़ोन में गूगल में जाना है। गूगल में सर्च बार के अंदर आपने लिखना है FDMR लिखने के बाद फ्रेंड्स आपने स्पेस देकर अपना नाम लिखना है। मिसाल के तौर पे मैं इमरान का नाम लिख रहा हूँ, इमरान। और बस आपने FDMR लिखने के बाद अपना नाम लिखने के बाद और कुछ नहीं लिखना, इसको जस्ट सर्च करना है। जैसे ही आपके सामने इस तरह पेज खुल जाएगा फ्रेंड्स, आप फर्स्ट वाली और सेकंड वाली लिंक किसी के भी थ्रू आप कोई भी वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। मैं ऊपर फर्स्ट वाली को क्लिक करता हूँ। यह फ्रेंड्स, इस तरह आपके सामने लिंक जब खुल जाएगी तो आपने स्क्रॉल डाउन करना है। डाउन करते जाएंगे तो नीचे यहाँ पे आपको लिखा हुआ नज़र आ जाएगा ग्रीन कलर में डाउनलोड। आपने जस्ट इसको क्लिक करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी 1 मिनट से पहले आपके नाम की रिंगटोन तैयार हो जाएगी। तो जैसा कि आपने देखा था, मैंने नाम लिखा था इमरान, सिर्फ आपको समझाने के लिए। आप अपना नाम या अपने फ्रेंड का नाम, किसी का भी नाम लिख सकते हैं। बहुत ही मज़े की रिंगटोन बनेगी, अच्छी सी रिंगटोन होगी और बैकग्राउंड साउंड के साथ। अभी आप देखिएगा फ्रेंड्स, मेरा एक्चुअली नेट थोड़ा सा स्लो है। मिस्टर इमरान, प्लीज पिक अप द फोन, समवन इज कॉलिंग यू। मिस्टर इमरान, प्लीज पिक अप द फोन, समवन इज कॉलिंग यू। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आपने देखा कितनी ज़बरदस्त रिंगटोन बनी है। और मैं यहाँ पे एक्चुअली स्क्रीन रिकॉर्डेड कर रहा हूँ, तो इसलिए आपको थोड़ा सही सुनाई नहीं देगा। लेकिन जब आप इसको अपने मोबाइल में डाउनलोड करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा साउंड मिलेगा। तो इसके बाद आपने फ्रेंड्स करना ये है कि सिंपली राइट हैंड पे आपको तीर का निशान बना हुआ नज़र आ रहा है डाउनलोड का, इसको आपने क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल में। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारा चैनल हाउ टू यूनिवर्सल सब्सक्राइब भी करें फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक भी करें और अपनी राय से हमें आगाह भी करें, ताकि हमें आपकी तमाम सहूलतों के मुताबिक हम वीडियोस अपलोड कर सकें। बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।